नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा था, इस्लाम की मजबूत गिरा क्या है? तो अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नमाज। फरमाया, तुम दुरुस्त कहते हो पर मेरी मुराद को नहीं पहुंचे। इस्लाम की मजबूत गिरा बताओ जिससे मुसलमान जुड़ जाते। अर्ज की, हुजूर ज़कात। फरमाया, तुमने ठीक कहा पर मेरी मुराद को नहीं पहुंचे। बताओ इस्लाम की मजबूत गिरा क्या है? अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज। मुसलमान सारे एक जगह पे जमा होते हैं। हुजूर ने फरमाया, बात तुम्हारी ठीक है पर तुम मेरी मुराद को नहीं पहुंचे। तो या रसूल अल्लाह आप बताइए। तो हुजूर ने फरमाया, इस्लाम की मजबूत गिरा अल्लाह की रिजा के लिए मोहब्बत करना है। अल्लाह की रिजा के लिए मोहब्बत सबसे